बरकीला से आए हुए हैं हमारे पास, पेज फॉलो करके देख सकते हैं। डिस्प्ले इनका नया डाले हैं, लाइटिंग देखिए एक नंबर की है। जो कि भैया हमारे पास आए हैं बरकीला से आए हुए हैं, पेज फॉलो करके। कैसे पता चला भी हमारे शॉप के बारे में? वीडियो देखे, पेज फॉलो करके आए हैं जी इंस्टाग्राम। हाँ। बाकी लोग क्या बोलोगे? आप भी आइए यहाँ मोबाइल बनवाने, फॉलो करके गिफ्ट लेके जाइए। बरकीला से आए हैं भैया, आप लोग भी आइए और डिस्प्ले के साथ गिफ्ट फ्री पाइए बहुत ही कम रेट में, और साथ में नेक बैंड भी मिलेगा। ऑफर का लाभ उठाएं। चंदन मोबाइल केयर।